यार वो आ गए। मैं वीडियो बनाई ना, ये मैं वीडियो बनाई ना, तंग ना करो। मैं वीडियो बनाई ना, वीडियो बनाई ना। तो तू चुप कर जा। मैं वीडियो बनाई ना, चुप कर जा। यार मार क्यों? आई आऊगा वीडियो च। चल एडिट कर देंगे, तेरे पापा म्यूजिक ला देंगे। यार सैड बनाई वीडियो बनाई ना। अच्छा जहाज बनाਉਂਦਾ डिस्टर्ब ना कागज। करे, डिस्टर्ब ना करे मैनू। माना ही कढ़ी जाना है खेती तो पावा नूर क्या तेरे पापा ने ताई तेरे बनाए हैं क्या चाय बनती है ये मुझे बहुत सियाना मूवी बनाई जाता है वीडियो। अब मोबाइल से बोलते हैं मैं क्या करता हूँ ਸਕੂਲ ਚ ਕਰਦੇ ਕਿ ਕੋਲ ਰਾਮਿਆਂ ਦਾ ਆਪੇ ਦਿਮਾਗ ਲਾਈ ਜਾਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ। ਇਹ ਬੱਚਾ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਨਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਬਾਹਰ ਉਰਾਂ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਤੇ ਬੁੱਥਾ ਫੁੱਟ ਜੂ ਤੇਰਾ। ਕਦੋਂ ਕਿੱਟੀ ਦੇ ਆਸ ਤੇ ਆ ਕੇ ਵੇਗੀ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਗੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ क्या कितना मार कितना नूर कितना भाई किन्ना करेगा भाई? बस थोड़ा सा रह गया। वो बनाया संतरी पेपर के दिखाऊंगा लिया के दिते हैं। कितना बना आजा पा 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 आजा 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 पा पा हाँ कहाँ आ गया क्या कर दे और वाली रमन जेड़े हिसाब ने तो 5 मिनटां की वीडियो बन गई।
ਨਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਾ ਭੇਜੋ ਪਲੀਜ਼। चलो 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 वहाँ वहाँ छेड़ना भाई मुझे लगा ਉਹ ਨਹੀਂ ਬਸ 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 ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆ ਹੁਣ